हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कुछ ऐसी आवाज़ों के बारे में जो हम जाने अनजाने में करते ही रहते हैं। सो वेलकम टू माय चैनल इजी लर्निंग फंडा एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। हाँ, नाउ आई एम रेडी, नाउ आई विल स्टार्ट। तो अभी जो मैंने किया वो गला साफ़ किया, वो गले में थोड़ा सा कुछ ऐसा खिंच लगता है ना, तो जब हम कहते हैं कि थोड़ा गला साफ़ करना है मुझे, हाँ तो वही किया मैंने। तो वैसे ही इंग्लिश में हम वही बोलेंगे, बिल्कुल सेम थिंग, द सेम थिंग। वी विल से क्लियर द थ्रोट, क्लियर द थ्रोट। तो जैसे मैं कहूँगी कि जस्ट अ मिनट, गिव मी अ मिनट, लेट मी जस्ट क्लियर माई थ्रोट बिफोर आई बिगिन द स्पीच। जब हम खांसते हैं खांसना, तो उसको इंग्लिश में कहते हैं कॉफ। एक्शन और आवाज़ दोनों को कहते हैं कॉफ। तो अगर मैं ये कहूँ कि वो बहुत ज़ोर से खांस रहा है, तो मैं कहूँगी ही इज़ कॉफिंग वेरी लाउडली, ही इज़ कॉफिंग वेरी लाउडली। ठीक है, उसके बाद आ जाता है छींकना। अच्छी अच्छी, तो छींकना इसको इंग्लिश में हम कहते हैं स्नीज, स्नीज। Oh my God, you sneeze so loudly, my child gets scared. Oh my God, तुम इतना ज़ोर से छींकते हो, मेरा बच्चा डर जाता है। अब कभी कभी जब हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं तो क्या हो जाता है, खाने के बाद जो आती है डकार। जी हाँ, बहुत हंसी भी आती है कभी कभी। तो डकार को इंग्लिश में कहते हैं बर्प, डकार को इंग्लिश में कहते हैं बर्प। तो अगर मैं ये कहना चाहूँ कि सबके सामने डकार मत लो, अच्छा नहीं लगता, तो मैं कहूँगी डोंट बर्प लाउडली इन फ्रंट ऑफ एवरीवन, डजंट लुक गुड, इट्स नॉट पोलाइट। अब उसके बाद अब अगली आवाज़ क्या होती है? अगली आवाज़ है जब हम नींद आ रही होती है हमें, और या फिर हम कब से सुबह से जगे हुए हैं, सोने का चांस ही नहीं मिला, और हम हाँ, तो इसको इंग्लिश में कहते हैं यॉन, इसको इंग्लिश में कहते हैं यॉन। और ये मैं बचपन में बहुत किया करती थी जब केमिस्ट्री क्लास हुआ करती थी, क्योंकि उस सब्जेक्ट में मुझे बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। Stop yawning in class. वेल, चाय या कॉफ़ी, उसका मज़ा तो तब आता है जब हम चुस्कियाँ ले के पिए, लेकिन चुस्कियाँ हर जगह पे नहीं ले सकते। ऑफिस में बिल्कुल मत लेना, हाँ, नहीं तो बात सुनी पड़ेगी, लोग आपको डांट देंगे, कहेंगे व्हाट इज़ दिस, हे गौतम, सो impolite, you're slurping your tea in front of the GM and all the seniors in the conference room. So unprofessional, don't do this. यानी चुस्कियाँ लेना, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्लर्प। जब हम ये आवाज़ करते हैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं स्लर्प, स्लर्प। ऑलराइट, उसके बाद जब हम हिंदुस्तानी लोग, जब किसी को आ जाती है हिचकी, जी हाँ, तो हम क्या कहते हैं, कोई याद कर रहा होगा, लेकिन दरअसल ऐसा कुछ नहीं होता है, ये सब पुरानी बातें हैं। और जब हिचकी आती है तो उसको हम इंग्लिश में कहते हैं हिकअप, हिकअप। अब क्योंकि उसकी आवाज़ ही ऐसी आती है ना, जैसे हिक हिक हिकअप, तो इसलिए उसको इंग्लिश में कहा जाता है हिकअप। जी हाँ, तो मैं ये कह सकती हूँ, अगर मुझे ये कहना हो कि प्लीज़ मुझे एक ग्लास पानी ला दो, मुझे हिचकी आ रही है, तो मैं कहूँगी प्लीज़ गेट मी अ ग्लास ऑफ वाटर, आई एम गेटिंग हिकअप्स, हिकअप्स। ओहो बेचारी, उसके साथ बहुत बुरा हुआ। तो ये जो आवाज़ है, इसे कहते हैं टिस्क टिस्क साउंड, इसे कहते हैं टिस्क टिस्क, टिस्क टिस्क। और ये हम तब करते हैं जब कोई
जब कोई अफसोस जाहिर करना हो। सो अगर मुझे ये कहना है कि अगर उसके साथ बहुत बुरा हुआ तो मैं कहूँगी so bad, that really was so bad, whatever she went through was so bad। तो इस तरह से हम करते हैं टिस्क टिस्क साउंड। ऑलराइट, उसके बाद आ जाती है सीटी, जो मुझे करना नहीं आता। सो यू नो राइट, सीटी। तो सीटी को इंग्लिश में कहते हैं विसल, राइट। सो यूजुअली some people they have it more like a code, you know। जब कभी किसी को बुलाना हो तो कुछ लोग सीटी मार के बुलाते हैं, या बाकी कहाँ सीटी मारी जाती है ये तो आप भी जानते हैं, राइट। तो सीटी को इंग्लिश में कहते हैं विसल। और हम ये, जैसे मैं सेंटेंस ये अगर मुझे कहना हो कि द बॉयज़ आर विस्लिंग, लड़के सीटी मार रहे हैं, द बॉयज़ आर विस्लिंग, लड़के सीटी मार रहे हैं। ऑलराइट, उसके बाद और भी कुछ आवाज़ें होती है, जैसे कि कुछ आवाज़ें होती है जो हम नाक से करते हैं। कुछ लोग रात को जब सोते हैं तो ऐसे सोते हैं कि बाकी सब लोग सो नहीं पाते हैं। क्यों? उनके खर्राटों की वजह से। हाँ, खतरनाक खर्राटे होते हैं उनके जी। तो खर्राटों को हम इंग्लिश में कहते हैं स्नोर, स्नोर। तो जैसे मैं ये कहूँ कि when my father snores I can hear him next door, when my father snores I can hear him next door। मतलब जब मेरे डैडी स्नोर करते हैं तो मैं अगले कमरे में भी सुन सकती हूँ। उसके बाद नाक से और कौन सी आवाज़ें होती है? और भी कुछ होता है। और ओ माय गॉड, दाल जल गई। हाँ एग्जैक्टली, ये जो हम करते हैं कुछ सूंघना, जोर से सूंघना, इसे कहते हैं स्निफ, इसे कहते हैं स्निफ। द डॉग्स वर कॉल्ड टू स्निफ आउट द डायनामाइट, मतलब कुत्तों को लाया गया डायनामाइट सूंघ के निकालने के लिए, क्योंकि कुत्ते भी जब सूंघते हैं तो वो उस तरह की आवाज़ करते हैं ना, इस तरह से। और जब हमें ज़ुकाम हो गई होती है तब भी हम यही करते हैं, नाक पूरी खींचते रहते हैं, उसे भी वही कहेंगे स्निफ। ऑलराइट, सो द लिटिल चाइल्ड कीप्स स्निफिंग, ही इज़ गॉट अ बैड कोल्ड। द लिटिल चाइल्ड कीप्स स्निफिंग, ही इज़ गॉट अ बैड कोल्ड। छोटा बच्चा नाक खींच रहा है, उसे ज़ुकाम हो गया है, उसे बुरा ज़ुकाम हो गया है। ऑलराइट, तो ये तो थी कुछ आवाज़ें जो हम नाक से करते हैं। अब वो वाली आवाज़ें जो हम हाथ से करते हैं, एक तो है ये वाली, सबको पता है, क्लैप, क्लैप। वी क्लैप व्हेन वी आर हैप्पी और वी क्लैप व्हेन वी सेलिब्रेट, सो दैट्स कॉल्ड अ क्लैप, ताली को कहते हैं क्लैप। उसके बाद ये चुटकी बजा के, हर काम हो जाता है चुटकी बजा के, रियल लाइफ में नहीं होता है, वो सब बातें होती है सिर्फ। तो चुटकी को इंग्लिश में कहते हैं स्नैप द फिंगर्स, स्नैप द फिंगर्स। अच्छा, उसके अलावा और एक चीज़ होती है जो हम उंगलियों से करते हैं, जैसे कि ये, हाँ, उंगलियां तोड़ना। तो ये तोड़ते वक्त जो आवाज़ आती है ना, ये छोटी सी आवाज़ नहीं आ रही अभी, हाँ अभी आई, यस दिस वन। सो दिस इज कॉल्ड क्रैकिंग द नकल्स, क्रैकिंग द नकल्स। ये जो हमारी जॉइंट्स होते हैं इन्हें कहा जाता है नकल्स, और उंगलियों को तोड़ना, इन जॉइंट्स को तोड़ना, उसे कहते हैं क्रैकिंग द नकल्स। तो जैसे हम कभी कभी कहते हैं ना, उंगलियां मत तोड़ो, अपशगुन होता है। डोंट क्रैक योर नकल्स, इट्स अ बैड ओमन, इट्स अ बैड ओमन। उंगलियां मत तोड़ो, अपशगुन होता है, ऐसा लोग बोलते हैं, मुझे नहीं पता होता है कि नहीं होता। एनीवेज, तो ये था ऐसी कुछ आवाज़ें जो हम हाथ से करते हैं। अब और भी कुछ आवाज़ें होती हैं। एक होता है जब हमारा पेट खराब होता है और पेट अपने आप आवाज़ें करता है, उसको कहते हैं पेट का गुड़गुड़ाना, और इंग्लिश में कहते हैं ग्रम्बलिंग। तो अगर मैं ये कहूँ कि मेरा पेट गुड़गुड़ा रहा है तो मैं कहूँगी माई स्टमक इज़ ग्रम्बलिंग, माई स्टमक इज़ ग्रम्बलिंग। ऑलराइट,
और उसके बाद और कुछ बच गया, हाँ और कुछ बच गया, ओके। उसके बाद लास्ट, कभी कभी जब पेट गुड़गुड़ाता है और पेट बहुत ख़राब होता है और उसके बाद कुछ ख़राब सी आवाज़ें आती है, राइट? पता है आपको? इट्स अ लिटिल एम्बैरसिंग टू से, बट वीडियो बना रही हूँ तो बोलना तो पड़ेगा। जब हम हवा ख़राब कर देते हैं, पाद देते हैं, तो उसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? उसको हम इंग्लिश में कहते हैं फाट। उसको इंग्लिश में कहते हैं फाट। तो अगर मुझे ये कहना हो कि बहुत ही शर्मिंदगी वाली बात होती है जब कोई लोगों के सामने ज़ोर से पाद दे, तो उसको हम इंग्लिश में कहेंगे इट इज़ वेरी एम्बैरसिंग व्हेन समबडी फार्ट्स इन पब्लिक। Alright, तो that's it for today folks. I hope this video was informative for you. अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है, आपको इस वीडियो में कौन से नए नए वर्ड्स पता चले, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो आपको कैसे लगा ये भी बताइएगा। और आप जैसे देख सकते हैं मैंने कुछ खास प्रिपरेशन नहीं की है। दिस इज़ अ वेरी सिंपल, आई एम जस्ट डूइंग इट वेरी नेचुरली एंड नॉर्मली, नो extra effects, no back screen, no script, nothing at all. So all I'm saying is we can just do it, go for it. Alright, so I hope you like this video. जो भी नए words आपने सीखे हैं उन्हें practice ज़रूर कीजिए, उनसे sentences बनाने की कोशिश कीजिए. Keep learning and keep progressing in life. So that's it for today. Like, share और subscribe करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि उससे मुझे अच्छा लगता है. Alright, keep smiling. Bye bye.